अगर ये कप सिर्फ आपके घर में तो आज के आज ही फेंक दो। और राजस्थान में 2 बच्चों की जान ले चुका है और ये नंबर बढ़ते ही जा रहा है। इन बच्चों की डेथ हुई तो उनके पेरेंट्स डॉक्टर के कहने का और डॉक्टर ने वो दवा पी, उसकी ही 8 घंटे बाद डॉक्टर भी बेहोश। और इसके बाद से ही गवर्नमेंट ने इस मेडिसिन को बैन कर दिया। सबसे शॉकिंग की बात तो यह है कि ये मेडिसिन 40 बार टेस्ट में फेल हो चुकी थी, उसके बाद भी मेडिकल में बिक रही थी। और ये मेडिसिन कुछ इस तरह की दिखती है। अगर ये मेडिसिन आपके पड़ोसी या कोई लाया तो ये वीडियो उसे शेयर कर दो ताकि उसकी जान बच जाए।